ખેડા જિલ્લાના નડિયાદમાં આવેલ શાળામાં ત્રેવીસમી ક્લસ્ટર ટેબલ ટેનિસ રાજ્યકક્ષાની ટુર્નામેન્ટનો પ્રારંભ થયો હતો આ ટુર્નામેન્ટમાં સીબીએસસીમાં અભ્યાસ કરતા રાજ્યના વિવિધ જિલ્લાઓની તેર જેટલી ટીમો વચ્ચે સ્પર્ધા યોજાઈ રહી છે रमत गमत महत्व समझाए तो मैं मार्च पास बाद दीप प्रागट्य टूर्नामेंट की शुरुआत थी थी उद्घाटन समारोह में आरपीएफ कमांडर अतुल कुमार बंसल शाला प्रिंसिपाल डॉक्टर योगेश जैन और सीबीएसई ऑब्जर्वर विष्णु देसाई सहित टेबल टेनिस ना कोच उपस्थित रहा था स्पोर्ट्स कंपटीशन जो सीबीएसई के द्वारा पूरे गुजरात के सभी सीबीएसई बी एफिलेटेड करवाया जाता है उसके अंतर्गत टेबल टेनिस टूर्नामेंट का इनोग्रेशन सेरेमनी है स्पोर्ट्स जो है वो एजुकेशन का एक इंटीग्रल पार्ट ही है जिससे कि स्टूडेंट्स के अंदर पंक्चुअलिटी डिसिप्लिन टीम स्पिरिट और एक विनिंग एटीट्यूड आता है इसलिए ये एक एजुकेशन का ही एक हिस्सा है स्पोर्ट्स इंसान को सिर्फ मेंटली फिजिकली ही नहीं मेंटली भी फिट रखने में बहुत मदद करता है आज के दिन में स्पोर्ट्स को इंपॉर्टेंस देने की नीड बहुत ज्यादा है Please. बहुत ज्यादा एकेडमिक प्रेशर से उठ के जब कोई स्पोर्ट्स खेलता है तो बहुत ही अच्छा फील करता है और वहाँ पे यह, यहाँ पे महसूस कर पा रहे हम लोग कि यहाँ पे बहुत ही अच्छा एनवायरनमेंट है स्पोर्ट्स को लेके